गैस कितना क्यूट सा ये मुर्गी का बच्चा है। ये सचिन इसको लेके खेलता रहता है इवनिंग का टाइम। ये बाहर से लेके आया है और इसके पास ही रखता है। देखिए गाइस अभी होमवर्क का टाइम हुआ है पढ़ने का, लेकिन इसके साथ ही खेलता रहता है। देखिए वो बोल रहा है रात हो गया सो जाओ, है ना, ऐसे बोल रहे हो। ये देखिए मुर्गी का बच्चा भी नींद आ गया उसको। देखिए देखिए देखो ओ, फिर नींद आ गया ना। देखिए गाइस वाह, देखिए ये शरारती बच्चा है सचिन, शरारत करता रहता है मुर्गी के बच्चे के साथ। देखिए तो क्यूट सा है, लेकिन इसको थोड़ा टाइम के बाद वो अभी बाहर रख के आएगा इसके मम्मी के पास। दिखाओ ये देखिए गाइस वाह, दिखाओ दिखाओ। हाँ ऐसे पकड़ो, अच्छा से पकड़ो, अच्छा से। दर्द होगा ना बेटा इसको, है ना। देखिए हाँ अच्छा से पकड़ो। हाँ इधर दिखाओ, इधर दिखाओ, तुम्हारे बियर को दिखाओ अच्छा से। इधर दिखाओ, ऊपर दिखाओ। हाँ ये देखिए गाइस, ठीक है। वो तुम्हारा होमवर्क करो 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 करो। कहाँ जाएगा, कभी नहीं, कहीं नहीं जाएगा। रख दो वहीं पे, ये रख दो यहीं पे। हाँ वहाँ पे रख दो। क्या स्वीट सा है ना। इधर देखो, इधर देखो बेटा। हाँ इधर देखो। ये छोटा सा इवनिंग का ब्लॉग यहीं पे समाप्त करता हूँ गाइस आज के लिए। टाटा बाय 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 बाय। हाँ फिर आऊँगा कल ना बेटा, फिर कल पकड़ूंगा ना। ये नींद आ गया, ऐसे नींद आ गया। राजकुमार रात हो गया सो जाओ, है ना। क्या गा रहा है सचिन? पानी पो है ना तुम? हो गया।